सो हेलो गाइस, ड्राइवर होना इतना आसान नहीं है गाइस। ड्राइवर होने से पहले हेल्पर भी करना पड़ता है। हेल्पर का क्या हालत होता है गाइस, देखो ड्राइवर होने से पहले गाइस। पलिए ते मुखड़े ते दिल ललचावे, लौंग दा वे लश्कारा जान लेना चाहवे। पलिए ते मुखड़े ते दिल ललचावे, लौंग दा वे लश्कारा जान लेना चाहवे।